Sounds of vowels. Look at the pictures and read the words aloud. CAT, cat. POT, pot. BED, bed. SUN, sun. PIN, pin. NET, net. LOG, log. PUP, pop. BIN, bean. Identify the following pictures and match them with their names. Pod, bib, fox, bell, mug, top. Circle the wood one out and write it in the box. First, gun, run, bun. सब में UN है, इसमें नहीं है, तो इसको जो है सर्कल कर देंगे। यहाँ पर लिख देंगे जाम और जेम। फाग, बेड, कार, जाम, तो इस सब में AR है, इसमें नहीं है, तो इसको सर्कल कर देंगे। बीट, फीट, पीट, इसमें IT नहीं है, तो इसको सर्कल कर देंगे। 4 नंबर, मैट, पेन, मैन, डेन, तो सब में EN है, तो इसको सर्कल कर देंगे, यहाँ लिख देंगे। लॉग, डॉग, फॉग, यहाँ पर OG नहीं है, तो इसको सर्कल कर देंगे। Fill in the correct vowels to complete the names of these picture. AEIOU, इसमें से एक को लेकर इसको फिल करना है। तो यहाँ O लिखेंगे तो डॉग हो जाएगा, यहाँ U लिखेंगे तो कप हो जाएगा, यहाँ I लिखेंगे तो पिन हो जाएगा, यहाँ I लिखेंगे तो जीप हो जाएगा, यहाँ U लिखेंगे तो बन हो जाएगा, यहाँ E लिखेंगे तो जेट हो जाएगा, यहाँ E लिखेंगे तो हेन हो जाएगा, यहाँ A लिखेंगे तो कैप हो जाएगा, और यहाँ A लिखेंगे तो जा हो जाएगा।